यूएई में बच्चे बीमार होना स्टार्ट हो गए हैं क्योंकि वो स्कूल जा रहे हैं तो बस उनको फ्लू कफ फीवर। तो एमिरेट्स सिटी अजमान में एक बहुत ही बेहतरीन सहूलत मौजूद है, ग्लोबल हेल्थ केयर सेंटर, जो कि आपका वॉकिंग डिस्टेंस पे है। और सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आपकी इंश्योरेंस नहीं है तो उनकी कंसल्टेशन फी इतनी कम है कि आप इजीली अफोर्ड कर सकते हैं। यहाँ पे फ्लू शॉट भी लग रहा है। फ्लू शॉट जस्ट 79 दिरहम का और जो कंसल्टेशन फी है पेडियाट्रिक्स की वो जस्ट 80 दिरहम है। और अगर आपकी इंश्योरेंस है तो आपको पता है जस्ट आपको 10% पे करना पड़ेगा। वेरी प्रोफेशनल एंड वेल ट्रेन्ड डॉक्टर्स, highly caring towards children, truly reliable and experienced in handling kids with comfort and expertise। तो मैंने सोचा है कि एमिरेट्स सिटी अजमान वालों को ये बताना चाहिए कि उनके अपने एरिया में एक ग्लोबल हेल्थ केयर सेंटर है जहाँ पे जीपी डॉक्टर भी अवेलेबल है, जिनकी कंसल्टेशन फी ओनली 50 दिरहम है। जिनकी इंश्योरेंस नहीं है वो इजीली अफोर्ड कर सकते हैं 50 दिरहम, और जिनकी इंश्योरेंस है उनको सिर्फ 10% पे करना पड़ेगा। ये हेल्थ केयर सेंटर एक कंप्लीट फैसिलिटी है जहाँ पे पेशेंट्स को मेडिकल कंसल्टेशन, डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट मिलता है। यहाँ मल्टीपल हेल्थ केयर सर्विसेज एक ही रूफ के नीचे प्रोवाइड की जा रही हैं। एक बहुत ही अफोर्डेबल हेल्थ केयर सेंटर है जो कि एमिरेट्स सिटी अजमान में है। कॉन्टैक्ट डिटेल्स और लोकेशन में कैप्शन में मेंशन कर दूंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।